वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से वेट पॉइंट सॉल्यूशन में। मैं हूं आपका एहतर चौधरी और आज मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि जो फेक एयरपोर्ट्स आते हैं मार्केट्स में, जो 2 कॉपी होते हैं ओरिजिनल एयरपोर्ट्स के, जो आपके आईफोन तक में काम करते हैं और जो मतलब पॉपअप सेंसर है वही वर्क करते हैं, आखिरकार उसके अंदर होता क्या है दोस्तों। तो चलिए आज मैं आपको यही चीज़ आपको बताऊँगा, ओपन करके इसका टीयर डाउन करेंगे कि देखेंगे इसके अंदर है तो है क्या, इसमें क्या फंक्शन है, क्या टेक्नोलॉजी चैनल वालों लगा रखी है जिससे ये एकदम 2 कॉपी ओरिजिनल एयरपोर्ट्स की तरह वर्क करता है। तो इसके लिए मेरे पास 1 नहीं 2 नहीं दोस्तों, टोटल 3 एयरपोर्ट्स हैं। एक है मेरे पास i7 ट्विंस जो पहले आता था मार्केट में, जो पहली फर्स्ट कॉपी थी इसकी वो। सेकंड है मेरे पास इसका ओरिजिनल जो होता है उसका 2 कॉपी मींस फर्स्ट कॉपी एयरपोर्ट्स। और थर्ड भी दोस्तों सेम ही है, बट ये एक मेरे पास सेकंड जनरेशन है, एक फर्स्ट जनरेशन है और एक थर्ड या फोर्थ कॉपी कह लेंगे वो है। तो दोस्तों पहले करते हैं इनकी अनबॉक्सिंग। इसके लिए है मेरे पास एक सेकंड जनरेशन, फर्स्ट जनरेशन i7 ट्विंस। तो दोस्तों सेकंड जनरेशन में आपको दिखाना चाहूँगा, सॉरी ये है सेकंड जनरेशन, कि आपने देखा ही है कि ये है 2 कॉपी दोस्तों। एक्चुअली मैंने इसको थोड़ा यूज़ किया है। इसमें बैकअप अपने पीछे आप देख सकते हैं, इसमें 2 कॉपी पूरा लिखा हुआ है, डिज़ाइन बाय एप्पल इन कैलिफोर्निया, असेंबल इन चाइना दोस्तों। टोटल 2 कॉपी है, 2 कॉपी दोस्तों फर्स्ट कॉपी से कहते हैं। ओपन करते के साथ ही लाइट वैसे की वैसी ब्लिंक करती है जैसे करती है। बाकी हम इसको ऐसे निकालते हैं तो लाइट जो है इसी के साथ सेम वर्क करती है फ्रेंड्स। तो दोस्तों इसी का हम देखेंगे इसके अंदर है क्या। दूसरा देखते हैं दोस्तों, ये है मेरे पास एप्पल जनरेशन, फर्स्ट जनरेशन है ये दोस्तों, ये मेरे पास फर्स्ट जनरेशन है। इसमें दोस्तों सेम चीज़ लिखी हुई है, डिज़ाइन बाय एप्पल इन कैलिफोर्निया, असेंबल इन चाइना। सेम मेथड है दोस्तों, निकालो डालो, बट ये पॉपअप नहीं है दोस्तों। इसको आप ओपन करेंगे अपने आईफोन के साथ तो ये मतलब पॉपअप स्क्रीन नहीं आएगा, बट ये जो है फ्रेंड्स ये है हमारा एयरपोर्ट सेकंड जनरेशन। इसमें पॉपअप फीचर है दोस्तों, इसको जैसे ऊपर करेंगे ये डायरेक्ट पॉपअप होगा। देन लास्ट है दोस्तों, ये है हमारे पास i7 ट्विंस जो दोस्तों पहले आता था। इसके कान से तो ये कुछ ज़्यादा ही बड़ा होता था दोस्तों, ये हमारे कान तक में नहीं आता था, ये इतना बड़ा साइज़ का था। उसके बाद चाइना वालों ने जो दिमाग लगाया कम रेट में, एक्चुअली इसी रेट पे एक और आता है दोस्तों, मैं आपको बाद में दिखा दूंगा, उसको कहते हैं i11, जो दोस्तों सेम इस साइज़ में आता है और वो दोस्तों बहुत कम रेट में होता है। अगर आपको चाहिए होगा दोस्तों तो मैं आपके लिए ऑर्डर भी कर सकता हूँ। मेरे पास एक्चुअली ये तीनों अवेलेबल है बेस्ट रेंज में। तो आपको ये जोन से चाहिए, आपको वन से आपको मिल सकते हैं। मेरे पास सारे के सारे अवेलेबल है फ्रेंड्स, जोन से आपको चाहिए वन से आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों आज मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि इसके अंदर है तो है क्या। तो चलिए इन दोनों करते हैं साइड। आज मैं सेकंड जनरेशन का टीयर डाउन करना चाहूँगा। इसके पास है मेरे पास एक नाइफ़ दोस्तों। इसके ओपन करने का मेथड मैं आपको बता दूँ कि ये जो ओपन होता है, इसके जो साइड में आप देख रहे हैं ये, देन ये यहाँ पे 2 सीढ़ीज़ लगी होती है, जैसे प्लास्टिक के जो हुक होते हैं जो मतलब ऑटोमेटिक जो मतलब पकड़ लेते हैं अंदर की तरफ जाने के बाद, तो वो चीज़ होती है। तो उसको हमें यहाँ से ऊपर करना है दोस्तों। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर डाला सीज़र और हल्का सा किया इसको पुश अप, देखिए ये हल्का सा बाहर आ गया दोस्तों। इस साइड से भी हम सेम करेंगे, सीज़र नाइफ से डालेंगे, पुश अप दोस्तों, ये हमारा निकल गया। अब इसको हल्का सा हम ऊपर करेंगे दोस्तों, ये आ गया है मेरे पास सेकंड जनरेशन फर्स्ट कॉपी का टीयर डाउन दोस्तों। देखिए इसका लाइट सेंसरिंग वर्क, पीछे है दोस्तों इसका वायरलेस चार्जिंग केस। दोस्तों आप वायरलेस चार्जिंग पैड पर रखेंगे तो चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। यहाँ पे है मैनुअल चार्जिंग केबल के लिए जैक, और दोस्तों इतनी सारी इसके अंदर जो ये वायरिंग कर रखी है, और ये बोर्ड सेंसर्स लगे हुए हैं, चिप लगी हुई है इसमें दोस्तों। एक चिप है एप्पल की जो चिप होती है प्योर, एक वो चीज़ इसके अंदर एप्पल वालों ने लगा रखी है। वो मेरे ख्याल से डायरेक्ट शायद ये वो चिप है या फिर अंदर है, मेरे को नहीं पता है दोस्तों। मेरे को शायद ये लग रही है, या फिर इनमें से कोई मेन चिप होगी, कोई सबसे बड़ी चिप स्क्वायर में यही है दोस्तों। तो मेरे को यही लग रही है कि एप्पल ने जो चिप होती है इसकी डुप्लीकेट चिप इसके अंदर चाइना वालों ने यहाँ पे लगा रखी है। तो दोस्तों एक काम करते हैं, पहले इसको अभी ओपन कर लेते हैं हम।
इसके लिए मैं लूँगा एक स्क्रू ड्राइवर। और दोस्तों इसको मैंने कर लिया है ओपन। अब इसको प्यार से निकालेंगे। और भी कहीं इसके स्क्रू ड्राइवर होगा, मैं चेक कर लेता हूँ फ्रेंड्स। स्क्रूज़ और नहीं है, बट ये निकल भी नहीं रहा है। ये है यहाँ पे एक टैग लगा हुआ है यहाँ पे, इसको ओपन करते हैं। ये मैंने निकाल लिया है दोस्तों इसको, देखिए। तो ये है दोस्तों इसके अंदर ये पिन, मुझे देखिए शायद चार्जिंग पिन है जो इसमें लगी रहती है। एक नहीं दोस्तों, ये दो है जो हमारे एयरपोर्ट्स को चार्ज करती है। सेम प्रोसेस दोस्तों इसके एप्पल का भी होता है, सेम चीज़ कि ये 4 पिनें लगी रहती है अंदर की साइड में जो हमारे एयरपोर्ट्स को चार्ज करती है। तो दोस्तों एक काम करते हैं, बाकी चीज़ तो है ही दोस्तों इसमें, जो है ये वायरलेस चार्जिंग पैड है, इसकी वायरिंग यहाँ जुड़ी हुई है, फिर उसकी वायरिंग निकल के इसमें आ रही है जो इस बोर्ड में अटैच हो रही है, और इससे हमारा एयरपोर्ट्स को जो पावर मिल रही है, एयरपोर्ट्स हमारा चार्ज हो रहा है फ्रेंड्स। बाकी जो चार्जिंग मैनुअल है वो तो है ही, बस इसकी बैटरी का है दोस्तों। बैटरी मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये रही हमारी बैटरी। एक्चुअली ये तो चिपका हुआ है फ्रेंड्स, मैं आपको बैटरी दिखा देता हूँ। ये हमारा बैटरी पैनल है, देखिए ये है हमारी बैटरी। ये आपको दिख रही है फ्रेंड्स पीछे की साइड, ये बैटरी है। तो इसको तो मैं निकाल नहीं सकता दोस्तों, ये प्लास्टिक में फिट है, इसका कोई स्क्रू तो मेरे को दिख नहीं रहा है इसके अंदर। तो दोस्तों ये जो भी है, इसकी बैटरी पैनल हम निकाल नहीं पा रहे हैं दोस्तों। अगर मैं निकालूंगा तो ये पूरा डैमेज हो जाएगा। एक्चुअली ये वर्किंग में है तो मैं इसको ख़राब करना नहीं चाहता हूँ फ्रेंड्स। अगर ये ख़राब होता तो मैं आपको ज़रूर दिखा देता। फर्स्ट दोस्तों इसका हमने कर दिया, चलो हमने आपको उसका बता दिया। अगर कुछ भी आपको इसके लिए ज़रूरत होगी या कोई प्रॉब्लम होगी या कोई भी आपको कुछ पूछना होगा तो आप मुझे सिंपली कॉमेंट करिएगा, मैं आपको बता दूँगा। बाकी मैं ये जो है इसको वापस लगा देता हूँ, 1 मिनट। सेकेंड है दोस्तों हमारा फर्स्ट जनरेशन, ये भी दोस्तों सेम ही है, इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी हमारा है i7 ट्विंस, ये थोड़ा डिफरेंट है फ्रेंड्स। इसको मैं निकालने का आपको मेथड बताता हूँ। एक्चुअली ये वर्किंग में है, मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। देखिए इसमें लाइट जल रही है, ये वर्किंग में है। इसको मैं निकालता हूँ। सेम प्रोसेस है दोस्तों, इसका आप आगे से कर सकते हैं। आप देखिए इसमें कुछ है नहीं ज़्यादा। बाकी तो हमारे चार्जिंग करने के लिए पोर्ट्स दे रखे हैं। नीचे एक बैटरी है। एक्चुअली दोस्तों एक नहीं, दो बैटरी है एक्चुअली इसके अंदर। ये बैटरी 2 बैटरी से फ्रेंड्स। और आप देख सकते हैं इसमें ये हमारी चार्जिंग करने के लिए पिन दे रखी है, जैसे एक मतलब जो नोकिया की पिन होती है वैसी पिन दे रखी है। क्योंकि ये जो इसमें होल है, इसमें दोस्तों ये वाली पिन जाएगी, सॉरी ये वाली। आप इसमें होल देख सकते हैं दोस्तों, यही होल के अंदर ये पिन जाएगी और इससे हमारा एयरपोर्ट से i7 ट्विंस से चार्ज होगा। एक नहीं, इसमें दोनों साइड दे रखा है ताकि अपने आप एयरपोर्ट्स को आप चार्ज कर सके। तो दोस्तों चाइना वालों ने इसमें 2 बैटरी लगा रखी है। बाकी इसको हटाते हैं, इसको करते हैं साइड। ये हमने कर दिया है पैक। तो दोस्तों यही मैं आपको बताना चाह रहा था कि इस जो है हमारे एयरपोर्ट सेकंड जनरेशन में आखिरकार होता क्या है। आपने देख ही लिया, एक पुश बटन है जिससे हम इसको कनेक्ट करते हैं। इसको मैं क्लिक करके रखूँगा। दोस्तों मैं देख रहा हूँ इसने वर्क करना बंद कर दिया है। एक्चुअली हमारा रिबिट्स यहाँ पे जो
पावर केबल है ये नहीं लगा है, इसको मैं पहले लगा लेता हूँ। तो ये दोस्तों हमारा लग चुका है, लाइट हमारी ब्लिंक कर रही है। अगर मैं बटन दबा के रखता हूँ दोस्तों, हमारा बटन वर्क नहीं कर रहा है दोस्तों। मतलब मेन फंक्शन, मतलब मैंने इसको निकाला है तो कुछ फंक्शन इसके बंद हो गए हैं। कोई बात नहीं दोस्तों, एक्चुअली एक बात हुई है कि बटन का वायर टूट चुका है। आप यहाँ देख सकते हैं, ये मैंने यहाँ पे रख रखा था, तो ये एक्चुअली जैसे ये फिक्स है वैसे दोस्तों ये भी यहाँ पे फिक्स था, तो निकालते टाइम ये यहाँ से डिटैच हो गया है दोस्तों। ये देखिए, ये दोनों पिन से हो गया। वो तो दोस्तों मैं दोबारा अटैच कर लूँगा, उसमें प्रॉब्लम नहीं है। बाकी दोस्तों मैंने आपको बता दिया है कि इसमें क्या था क्या नहीं, जो भी है दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को, क्योंकि ये वीडियो मैंने बड़ी मुश्किल से बनाया है दोस्तों। इसके लिए मैंने अपना एयरपोर्ट्स तक ख़राब कर लिया। देखेंगे दोस्तों जुड़ता है कि नहीं जुड़ता, बाकी जो भी है। बाकी मैं दूसरा खोलना नहीं चाहूँगा ताकि ये भी कहीं ख़राब हो जाए। अगर आपको दोस्तों ये एयरपोर्ट चाहिए होंगे तो आप मेरे को नीचे कमेंट करिए, मैं आपको एयरपोर्ट से बेस्ट रेट में दिलवा दूँगा। तो दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड हैप्पी दिवाली दोस्तों। मैं हूँ आपका चौधरी, अब विदा लेता हूँ।